पोलकपल्ली गांव में बारिश का पानी नदी की तरह बहता। शाम 5 बजे से चिंचोली तालुक भर में तेज बारिश हो रही है, जिसकी वजह से चिंचोली के पोलकपल्ली गांव में बारिश का पानी नदी की तरह बह रहा है। गांव के कई घरों में पानी घुस गया, जिसकी वजह से लोगों की जिंदगी पूरी तरह परेशान हो गई। यहां तेज बारिश हुई। हाँ हाँ।